किसी भी इंसान को अपनी मोहब्बत में पागल करने का और अपनी मोहब्बत में तड़पाने का एक मुजर्रब तरीन वजीफ़ा। अगर आपका महबूब आपको छोड़ के आपसे दूर चला गया, आपको ब्लॉक कर दिया, बात भी नहीं करना चाहता, अगर आप चाहते हो वो खुद अनब्लॉक करके आपसे बात करे, तो एक बार ये मेरा बताया हुआ अमल करें। आपने करना ये है, उसका नंबर मोबाइल में ओपन करके सिर्फ 7 मरतबा ये कलिमात पढ़कर उसके नंबर पर फूंक मार दें। वो कलिमात क्या हैं? या वदूदु या अजीज़ु इन्ना आतैना कल कौसर। इंशाअल्लाह आपका महबूब या आपका शौहर 7 समंदर पार भी होगा तो अनब्लॉक करके खुद रब्ता करेगा। तो इसी अमल की इजाज़त के लिए कमेंट में प्यारे अल्लाह का नाम लिखें और हमारे अकाउंट को फॉलो करें।